एक बार की बात है। ग्रीन वैली नाम के घने जंगल में एक नन्हा सा हाथी रहता था, टिम्मू। टिम्मू बहुत जिज्ञासु था। उसे हर चीज जाननी थी। आसमान नीला क्यों है? बंदर केले क्यों खाते हैं? मोर बारिश में नाचता क्यों है? बाकी जानवर उसकी बातों से परेशान रहते। बंदर बोलता, अरे टिम्मू, तू तो सवालों का बम है। तोता कहता, टिम्मू, तू थोड़ा चुप रह जाया कर। एक दिन टिम्मू जंगल के बीचों बीच चला गया, जहां कोई नहीं जाता था। वहां उसे एक पुराना पेड़ दिखा, जिसकी जड़ें हवा में झूल रही थीं और पत्ते सोने जैसे चमक रहे थे। टिम्मू ने पूछा, तुम इतने चमकदार क्यों हो, पेड़ अंकल? अचानक पेड़ हिला और धीरे से बोला, क्योंकि मैं बोलने वाला पेड़ हूं। टिम्मू हैरान रह गया। वाह, तो तुम सच में बोलते हो? क्या तुम मेरे सवालों का जवाब दोगे? पेड़ मुस्कुराया, अगर तुम मेरी एक शर्त मानो तो। क्या शर्त? टिम्मू ने पूछा। पेड़ बोला, जंगल के सारे जानवर बहुत शोर मचाते हैं। तू उन्हें समझा कि सब मिलजुल कर रहें, तभी मैं तुझे एक जादुई राज बताऊंगा। टिम्मू ने ठान लिया कि वो सबको मिलाकर रहेगा। उसने शेर को समझाया कि वो रोज दहाड़े नहीं। तोते को बोला कि दूसरों की बातें दोहराना बंद करे, और बंदर से कहा कि सबके फल बांटकर खाए। धीरे धीरे पूरा जंगल फिर से हंसी और दोस्ती से भर गया। जब टिम्मू वापस पेड़ के पास गया, पेड़ ने मुस्कुराकर कहा, अब तू मेरा असली दोस्त है। ये ले तेरे लिए एक तोहफा। पेड़ ने अपनी एक चमकती पत्ती गिराई। जैसे ही टिम्मू, नन्हा हाथी, ने उस चमकती पत्ती को छुआ, एक हल्की सी सोने जैसी रोशनी पूरे जंगल में फैल गई। पेड़ की शाखाएं धीरे धीरे झूमने लगीं और चारों तरफ से आवाजें आने लगीं, पक्षियों की मीठी बातें, बंदरों की हौंसी, झरने का संगीत, हवा की फुसफुसाहट। टिम्मू ने महसूस किया कि अब वह हर आवाज को समझ सकता था। वह हैरान होकर बोला, वाह, अब मैं सबकी बातें समझ सकता हूं, यहां तक कि चींटियां भी कह रही हैं, धन्यवाद टिम्मू। जंगल के सारे जानवर टिम्मू के पास दौड़े आए। शेर बोला, टिम्मू, तूने हमें सिखाया कि ताकत मिल जुलकर रहने में है। तोता बोला, अब मैं दूसरों की नकल नहीं करूंगा, बल्कि अपनी आवाज में बोलूंगा। और बंदर हौंसते हुए बोला, अब से सारे केले सबके साथ बांटूंगा। पूरा जंगल तालियों और हंसी से गूंज उठा। बादलों ने भी जैसे खुश होकर हल्की बारिश कर दी और इंद्रधनुष आसमान में झिलमिलाने लगा। पेड़ ने मुस्कुराकर कहा, टिम्मू, अब तू सिर्फ एक जिज्ञासु हाथी नहीं रहा, तू इस जंगल का दिल बन गया है। टिम्मू ने सिर झुकाकर कहा, धन्यवाद पेड़ अंकल, अब मैं हर किसी की आवाज सुनूंगा और सबको खुश रखूंगा। उस दिन से टिम्मू जंगल का सबसे समझदार, दयालु और खुशमिजाज हाथी बन गया। वो जब चलता तो हवा मुस्कुराती, पत्ते ताली बजाते और पूरा जंगल गाता, हम सबके टिम्मू प्यारे, जंगल के तारे। सीख मोरल, जो सबकी सुनता है वही सबका दिल जीतता है। प्यार, दोस्ती और मिलजुल कर रहना ही असली जादू है, क्योंकि साथ रहने से हर जंगल, हर दुनिया और भी खूबसूरत बन जाती है।